छोटियां छोटे साइज़ दियां जिहड़ियां इट्टां ने वह सामने दिखाई देणगियां। कहा जाता कि यही वह दरवाजा सी जिस नूं पटियाला गेट के नाम के नाल जाणिया जाता सी। पर अज वो इमारत की कोई निशानी या कुछ है शायद नहीं बची। कोई निशानी हूँ तो कोई निशानी नहीं, कोई निशानी है, बिल्कुल ही खत्म हो गया। निशानी मतलब चक्की होंगी सी वह भी खत्म हो गई। ਲੌਰਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਰੋਡ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਨਾਭੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਂਟਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲੌਰਾਂ ਗੇਟ ਜਾਂ ਲੌਰਾਂ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਪਰ ਉਸ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਰੱਖਦੀ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ। ਭਾਈ ਕਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਭਾ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਕਲੋਨੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਭਾਈ ਕਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਲੋਨੀ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। तो इस गेट के दरवाजे भी देखने को मिलते हैं, पुराने जोड़े दरवाजे ने वो भी जोड़े कितने ना कितने देखने को नज़र जरूर आ रहे ने। इस टाइम दोस्तों असी खड़े हैं रियासती शहर नाभा के पटियाला गेट विखे, जाने के पटियाला दरवाजे विखे। पटियाला दरवाजे की जेकर असी गल करिए भी अपनी होंद आ जी वह गवा चुकया। बड़े दुख के नाल कहना पै रहा कि जिहड़ा तीसरा दरवाजा भी अपनी होंद आ जी गवा चुकया, निशानियां खत्म हो चुकिया ने। इत्थे जेकर गल करिए कोई चंद कु निशानियां दी तां इत्थे छोटी जी निशानी जरूर देखन नूं मिलदी आ। सामने देख सकदे हो कि जिहड़ियां कुछ क इट्टां जिहड़ियां चूने दे विच लगियां होईयां ने, छोटियां छोटे साइज़ दियां जिहड़ियां इट्टां ने वह सामने दिखाई देणगियां। ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹੀ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਪਟਿਆਲਾ ਗੇਟ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਪਰ ਅੱਜ ਦੀ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਾਮ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ। ਆਖਿਆ ਇਹ ਵੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 30-40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਆਪਣੀ ਹੋਂਦ ਗਵਾ ਚੁੱਕਿਆ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਸਵੀਰ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਾਮ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਹੋਵੇ। ਪਰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਪਟਿਆਲਾ ਗੇਟ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਜ ਵੀ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਸ ਗੇਟ ਨੂੰ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਲੋਕ ਨੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਜੋ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ 10 ਸਾਲ ਕਿਸੇ ਦੀ 15 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਆ। ਪਰ ਕਾਫੀ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਮਿਲੇ ਜੋ ਇੱਥੇ ਢਾਬਾ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਾਈ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਰਾਜਕੁਮਾਰ। ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਜੀ, ਬਾਈ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਢਾਬਾ ਇੱਥੇ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਦਾ? ਘੱਟੋ ਘੱਟ 40-50 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਘੱਟੋ ਘੱਟ 50 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਜਿਹੜਾ ਨਾਭੇ ਦੇ ਰਿਹਾਸਤ ਨੂੰ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਨਾ, ਮਹਿਸ ਗੇਟ ਦਰਵਾਜ਼ਾ, ਅਤੇ ਬੌੜਾ ਗੇਟ, ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਤੁਸੀਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ? ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ। ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦੇਰ ਪੁਰਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ? ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖਤਮ ਹੋਣ ਖਤਾ ਘੱਟ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਖਤਮ ਹੋਏ ਨੂੰ? ਅਤੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਚੁੰਗੀ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਚੁੰਗੀ ਵੀ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਜਿਹੜਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ? ਇਸ ਟਾਈਮ ਰਾਜਨੀਤੀ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕੁਛ ਫੋਟੋਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ? ਇੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਿੱਥੇ ਮਤਲਬ ਹਾਦਸਾ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਥੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ। ਪਰ ਅੱਜ ਉਹ ਇਮਾਰਤ ਦੀ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ ਬਚੀ। ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ, ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਮਤਲਬ ਚੱਕੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਤਾਂ ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਦਾ ਕਹਿ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਬੌੜਾ ਗੇਟ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦਰਦ ਹੈ ਵੀ ਯਾਰ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ। ਖਤਮ ਸਾਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਬਾਕੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਉਹੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਉਹ ਚੱਕੀ ਮੌਜੂਦ ਆ ਰਹੇ, ਚੱਕੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਲੌਰਾਂ ਗੇਟ ਵਿਖੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਛੋਂ ਜਿਹੜੀ ਸੜਕ ਆ ਰਹੀ ਆ ਲੌਰਾਂ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਇਹ ਸੜਕ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਅਜੇਪਾਲ ਘੋੜਿਆਂ ਵਾਲਾ
इस रोड पर स्थित है। अलौर तो जी रोड आँदी है यह नाभे के अंदर एंटर होंगी है, इस करके इसनों अलौर गेट या अलौर का दरवाजा कहा जाता सी। अलौर गेट या अलौर के दरवाजे की जेकर गल करिए इतिहास आ जोड़ा इतों दरवाजे के नाते बिल्कुल ख़त्म हो चुका। मैं थोनों दिखा देव कि इतने वह गेट होया करता सी जोड़ा कि नाभे न चार चंद जोड़ा इतिहास में लादा सी, पर उसकी निशानी बिल्कुल जोड़ा ख़त्म हो चुकी है, पर इतिहास के नाल रिलेशन रखती एक निशानी जरूर है। भाई कान सिंह जी नाभा जी एक कलोनी बनी हुई है, भाई कान सिंह जी के नाम से इतने कलोनी जरूर एक मौजूद है जिड़ी दर्शाती है इतिहास में। भाई कान सिंह जी की जेकर गल करिए वह नाम है जोड़ा साहित्यकारां दे विच शायद सब तो पहला लिया जाता है, शब्द कोश की जिन्होंने रचना की वह नाम है भाई कान सिंह नाभा, जिसनों नाभे के नाल जोड़ के देखा जाता है। पर इतिहास के नाम से जे दरवाजे की गल करिए बिल्कुल ढह ढेरी हैं, जिन्हों की होंद इतों ख़त्म हो चुकी है, कोई निशानी भी इन गेटा की इतने मौजूद नहीं रही। असी थोनू लास्ट जिहड़ा गेट की गल कर रहे हैं, बड़ी खुशी हुई है इस गेट नू देख के कि जिहड़ियां निशानियां ने जरूर नज़र आ रही ने। लास्ट गेट सिर्फ एको ही गेट नाभे का बचा जिहड़ा अपनी होंद गवाई नहीं किते ना किते खड़ा है, चाहे वह रब आसरे खड़ा है चाहे वह किसी संस्था के आसरे खड़ा है, पर एक जिहड़ा गेट है वह इस टाइम भी खड़ा मौजूद है नज़र आ रहा। जेकर मैं इत्थे दी गल करां तां इह जिहड़ी रोड ते मैं खड़ा दलद्दी गेट का रोड है, दलद्दी पिंड तो जिहड़ी नाभे नू इह सड़क है एंटर करवाउंदी है। दलद्दी गेट तो जेकर मैं एंट्री का रास्ता जिहड़ा दलद्दी गेट का, दलद्दी गेट वजों इस गेट नू जाणिया जांदा है। इस गेट की जेकर मैं गल करां तां जिहड़ी इमारत है ढह ढेरी होण वाली ता जरूर है, पर किते ना किते थोड़ा बहुत इस दी देख रेख किते ना किते जरूर की गई है, चाहे वह किसी धार्मिक संस्था ने की होवे, चाहे वह प्रशासन ने की होवे, चाहे वह किसी कमेटी ने की होवे, पर फिर भी किते ना किते जड़ी बड़ी लोड़ है इस जड़ा दरवाजे नू सांभण दी, इस गेट नू सांभण दी। इस दियां इट्टां ने जड़ियां पुरानियां इमारतां पुरानियां इट्टां छोटी इट्ट दा यह बनया होया जड़ा किला है, बिल्कुल जड़ियां इट्टां ने बिच्चों निकलदियां जा रहियां ने, चूना अंदरों निकलदा जा रहा, बचाउण दी किते ना किते कोशिश है जड़ी इस गेट नू नहीं कीती जांदी। थोड़ा बहुत देखण नू जरूर मिलदा, दूसरी साइड दी जे मैं गल करां तो इस गेट के विच दरवाजे भी देखने को मिलते हैं, पुराने दरवाजे पुराने जोड़े दरवाजे ने वह भी जोड़े कितने ना कि देखने नज़र जरूर आ रहे ने, पुरानी इमारत पुराने जोड़े लक्कड़ दरवाजे इस गेट के उपर मौजूद ने, पर इस गेट न गिरन तो रोकन पाइप जोड़े मेरे ख्याल शायद कुछ ही टाइम होया होगा इन पाइपा लगे हुए पाइप जरूर देखने मिल रहे हैं कि जोड़े पाइप लगे हुए ने इस गेट के उपर, पर कितना कि वही जरूरत इस गेटा सामभण की है इतिहास में सामभण की है। जेकर अज यह इतिहास दशानिया ना सामभिया तो आने वाली पीढ़ी जरूर यह सवाल पूछूगी साढ़े तो इस जोड़े नुमाइंदे ने, चाहे वह सरकार के नुमाइंदे हो चाहे वह मोहतवर सज्जन हो नाभा दे कि इन चीज़ों क्यों नहीं संभालिया गया। सामने दी मैं गल करदा एक बोर्ड नवा जी चीज़ लगी हुई है, बोर्ड लग्या होया नाभा फाउंडेशन का, नाभा फाउंडेशन वो संस्था जिसने जुम्मा लेता सी इतिहास दी निशानियां नू बरकरार रखण दा, जिसने जुम्मा लेता सी अपने जिहड़ियां इमारतां ने उन्हां दी मुरम्मत दा। इत्थे लिखिया होया जरूर आ दलद्दी गेट दी देख रेख मुरम्मत भाग पहला वल्लों नाभा फाउंडेशन मुरम्मत करता दी लाइम सेंटर नवीं दिल्ली, समा जनवरी दा 2017 जून का समय जदों इहदी देख रेख की गई यानी कि इसकी रिपेयर की गई, पर रिपेयर नाम ते दोस्तों तुसीं देख सकदे हो कमेंट बॉक्स दे विच जरूर दस दौ यदी कि रिपेयर की गई आ, कि इसनों संभाल के रखने की कोशिश की गई है, कि इस गेट पर पैसा लगया गया। जो मैनू देखने दे नज़र आ रहा शायद इस पाइप जड़े लगे हुए ने, उस तो अलावा उपर की मैं गल करा तो जी जड़िया लक्कड़ की जी छत है वह पई हुई है उसते रंग जरूर किया हो, कि पैसों का रंग होगा तुम जरूर कमेंट बॉक्स के सूँ दसते जायो, पर यह जो दरवाजा किते
ना कि यह जरूर है कि इस किते ना किते थोड़ा बहुत संभाल इस दी हुई है, चाहे इमारत इन्नी ज़्यादा मतलब स्ट्रोंग या वधिया तरीके दे नाल बनाई हुई सीगी कि हले तक गिरी नहीं, पर जेकर इस दे यही हालात रहे, जेकर इस ना सांभिया गया तो आने वाले टाइम दे विच साडे इतिहास दे विच यह जिहड़ा इको एक जिहड़ा नाभे का दरवाजा यह भी खत्म हो जूगा। वड्डी जिहड़ी देखभाल की जरूरत है, इस कोशिश हरेक संस्था की होवे, हरेक कमेटी की होवे, हरेक प्रशासनिक अधिकारी की होवे, हरेक राजनीतिक अधिकारी की होवे, तां जो इस गेट नूं वधिया तरीके दे नाल सांभिया जा सके, साडे इतिहास नूं साडे जिहड़े आउण वाला भविख आ उस दे रूबरू करवाया जा सके, उदों तक इन्हां चीज़ां नूं जिउंदा रख्या जा सके। ये तो असी नाभा रियासत की गल कर रहे थे, असी रियासत नाभा दे विच पंज दरवाजे दे आप जी नूं रूबरू करवाया, जिहड़े इतिहास दे विच वड्डी जगह रखते सी। पंज दरवाजे दे विचों चार दरवाजे अपनी होंद अज गवा चुके ने, उहनां दे विच इको ही दरवाजा जिहड़ा बचिया वह रब आसरे खड़ा होया है, पर वड्डी जरूरत आ उसकी देखरेख करन दी, उसकी सांभ संभाल करन दी। मौजूदा सरकारां नूं चाहीदा कि उस दे गौर करिए, उसकी सांभ संभाल करिए कि उस इतिहास नूं आउण वालियां जिहड़ियां पीढ़ियां ने उहनां वास्ते बचा के रख सकीए। दोस्तों आने वाले एपीसोड दे विच नैक्सट ऑफिस एपीसोड दे विच गल करांगे नाभा दे इतिहासिक किले दी, नाभा दे इतिहासिक किले दी गल करांगे, नाल ही गल करांगे इतिहासिक नगरी नाभा दे किले दे नाम ते होए घोटालिया दे वड्डे खुलासिया बारे। तुसी बने रहो प्राइम उदे दे नाल, कैमरामैन दविंदर दे नाल, मैं एस के शर्मा नाभा।